Time to quit while we're ahead. Don't think like that. I will love you endlessly. If you don't believe. Oh my God! Awesome! You could be with anyone, I could be with anyone. You're here with me, you're here with me. You could be around You could be with. फ्रेंड्स, चाउलभजा वाटरफॉल उड़ीसा स्टेट का मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट पर सिचुएटेड है। आपको चाउलभजा वाटरफॉल जाने के लिए आप मयूरभंज का 2 जगह से जाना पड़ेगा। आप चाहो तो उदला या बारीपदा से जा सकते हैं। अगर आप उदला से जा रहे हैं तो आपको डायरेक्टली खूंटा आना पड़ेगा। खूंटा से आपको लेफ़्ट लेना है। लेकिन अगर आप बारीपदा से आ रहे हैं तो आपको बारीपदा से खूंटा आना है और खूंटा से राइट लेना है। तो मैं उदला से जा रहा हूँ, इसीलिए मैं अभी ये जो खूंटा छक उदला से खूंटा आ चुका हूँ। अभी खूंटा से मैं लेफ़्ट ले लूँगा। उसके बाद आपको एक प्लेस जाना पड़ेगा, एक विलेज है चंदन चकुरी, तो आपको वहाँ तक जाना है। तो चलिए ब्लॉग में बने रहिए और चंदन चकुरी पहले पहुँचते हैं। फाइनली फ्रेंड्स, हम यहाँ पहुँच चुके हैं और अभी हम एक वाटरफॉल जा रहे हैं, चाउलभजा वाटरफॉल, जो कि उड़ीसा का मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। तो हम वहाँ पे बाइक रख दिए और अभी हम 1 से 1.5 किलोमीटर पैदल ही जाना पड़ेगा। सो इसीलिए हम अभी जा रहे हैं। फ्रेंड्स, मैं बैक कैमरा में आप लोगों को दिखा रहा हूँ, देख लीजिए। डर भी लग रहा है, जंगल का रास्ता है, तो समझ लीजिए ये एक एडवेंचर से भरा हुआ है। Just let me fall to my grave. तो फ्रेंड्स, ये जो हम चल के जा रहे हैं ये एक नदी है। अभी मतलब उसका पानी सूखा पड़ा है। तो ये बारिश के मौसम में यहाँ मतलब कोई नहीं आता है। जब ये जो सर्दी का मौसम में ये जब पानी सूख जाता है तब भी बंदे लोग आते हैं। तो फ्रेंड्स, शायद उस साइड से जाके हमको वहाँ से राइट जाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, हम अभी चल रहे हैं, लेकिन आप रास्ते देख सकते हैं। तो डर भी लग रहा है, लगता रहा इसी साइड लगता रहा है आगे ही है वाटरफॉल। तो हम अभी बढ़ रहे हैं। वो बोले थे कि 1 से 1.5 किलोमीटर के बाद मैं वहाँ पे जब पहुँचा, वहाँ से मैंने पूछा था जर्नी स्टार्ट करने से पहले। वो बोले कि 1 से 1.5 किलोमीटर आगे जाना पड़ेगा। तो इसीलिए अभी हम चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप प्लेस देख सकते हैं। Just let me fall
fall to my just let me fall to my grave. फ्रेंड्स, अभी तक कुछ पता नहीं चल रहा है, फिर भी हम चल रहे हैं। ऐसे ना हो कि हम गुम हो जाए जंगल में। Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. फ्रेंड्स, फाइनली इतना तक आने के बाद इतना हमको मिला, फिर भी हम आगे तक देखेंगे मिलता है या नहीं। शायद रास्ता मिल चुका है, तो हम अभी आगे बढ़ेंगे। चिंतामणि भाई, आप चलिए, चलते रहिए, देखते हैं। फ्रेंड्स, ये देख के जाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ये तो हम चल रहे हैं अभी। So alive, make it last forever. Stop in time. ये डेंजरस प्लेस है, इसको चढ़ के ऊपर जाना है हमको। तो चलिए मैं इसको पार कर लेता हूँ पहले, फिर बता। फ्रेंड्स, अभी हम चल रहे हैं। साइड में एकदम से देख लीजिए, अगर एक बार पैर फिसला तो नीचे, तो देख के जाना पड़ेगा। ये एकदम से डेंजर से भरा पड़ा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं, एक लकड़ी के मदद से इसको पार करना पड़ेगा। तो चलिए पहले मैं इसको पार कर लेता हूँ। फ्रेंड्स, फाइनली ये डेंजरियस जगह पार करके मैं आ चुका हूँ आगे। तो अभी मैं जैसे ही इस तरफ पहुँचा, तो आप देख सकते हैं एकदम से अच्छा सीनरी आ रहा है। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ का नज़ारा देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं कितना तकलीफ हो रहा है यहाँ पे। भाई देख के शायद चिंतामणि भाई को चोट लग चुका है, लग रहा है। फ्रेंड्स, अभी चिंतामणि भाई वहाँ पे रह गए क्योंकि उनके पैर पर चोट लग गया है, जिसके वजह से वो बोले कि मैं यहाँ पर बैठा रहता हूँ, आप लोग घूम के आ जाइए। इसीलिए अभी हम तीनों आगे निकल रहे हैं।
माँ, oh my God, awesome! सो फ्रेंड्स, फाइनली हम लोग चाउलाभाजा वाटरफॉल के पास पहुंच चुके हैं। आप बैक साइड में देख सकते हैं। तो मैं अभी उस साइड जाऊंगा और आप लोगों को दिखाऊंगा। तो मेरा जीजा जी वगैरह उस साइड गए हैं, तो मैं भी अभी जाऊंगा। चलिए ऊपर जाके थोड़ा बहुत देखते हैं, फिर वापस जाएंगे। फाइनली मैं वहाँ से यहाँ तक आ चुका हूँ। आप ये नज़दीकी से देखिए। तो ये चाउलाभाजा वाटरफॉल है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो वाटरफॉल है ये 100 मीटर से ऊपर पानी गिर रहा है। तो फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग में इतना। मिलता हूँ एक नया वीडियो के साथ। बने रहिए मेरा चैनल पर ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। एक्सप्लोरर सूर्या को सब्सक्राइब कीजिए और प्रेस द बेल आइकन। तो फ्रेंड्स, मिलता हूँ एक नया वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।